వచ్చిందే గేద్దాం చెప్పడం లేదా జయ శ్రీరామ్ జై శ్రీరామ్ జై శ్రీరామ్ జై శ్రీరామ్ జయ శ్రీరామ్ రాష్ట్రిక ఒక ఇరవై నిమిషాలు రాష్ట్రంగా రాత్రి ఒక ఇరవై నిమిషాలు आज करी मैं पार्लियामेंट में बड़े भाई के लिए मैं आपके टीवी में वोट मांगने के लिए आया हूँ मुझे पता है कि जिस प्रकार से पिछले पार्लियामेंट चुनाव में आप सब लोगों ने भैया जी को आशीर्वाद दिया था आप सब लोगों ने भारत भैया तो जी को ताकत दी थी बार और इस इस भैया जी की जीत बार भी पंडित सत्य जी को जला जटक में सात बनाकर फिर से एक बार दिल्ली भेजना है अभी ये सुनना है मेरे मित्रों को अब भी समझा की हिंदू के बारी పంపిస్తారు కదా కదా కానీ కొంతమంది బుద్ధి లేని వాళ్ళు అంటున్నారు నిన్న మొన్న ఆ చనిపోయిన ఆ బిఆర్ఎస్ పార్టీ నాయకుడు కేసీఆర్ వచ్చిపోయాడు ఆ తిరుమల మండలలో నిలబడి బీసీ చాలా గరిగిందంటాయి ఎందుకయ్యా ఇది ముందుకి జైలు పంపించిండు మరి మరి పండి సంజయ్ అప్పుడు ప్రెషర్ ఇప్పించిడు ఇంకొని కావాలి ఇంకొని కావాలి ఇది ముందు జైలుకి వెళ్తాది దాని గురించి కలిసి కనమాట ఇవాళ మన సేఫ్ ఉందంటే మన కేసీఆర్ కొడుకు ఎందులో ఉంటారు నాలాయకు కొడుకు ఆయన ఏమంటాడు ఏమంటాడైనా జై శ్రీరామ్ కడితే రాదు చావురాదు ఏమి రాదు అంటాడన్నా నువ్వు ఒక నాస్తికుడు నీకు రాము గురించి ఏం తెలుసరా అయోధ్యలో కొత్త రాముడి గుడి కడితే నీ అయ్యా కూడా కదా ఇన్విటేషన్ పంపిస్తాను మీరు పోయినారా మీరు కానీ మీకు ముస్లిం వాళ్ళు కావాలి

भारत देश का प्रधानमंत्री कौन बनना है ये चुनाव उसके लिए है मेरा मित्रों क्या आप चाहेंगे कि राहुल गांधी पप्पू जैसा इंसान प्रधानमंत्री बने देश का क्या आप चाहेंगे मेरे मित्रों आज ये कांग्रेस ही एक बहुत बड़ा षड्यंत्र रच रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी जी फिर से प्रधानमंत्री ना बन अरे कांग्रेस को तो कांग्रेस ही छोड़ो पाकिस्तान में बैठे हुए आला कमान चाइना में बैठे हुए आला कमान भी शरीर है पाकिस्तान में बैठे हुए मंत्री कहता है एक मीडिया वाला पूछता है कि भारत में चुनाव चल है, तो रहे हैं कौन सी पार्टी जीतने तो अच्छी रहेगी तो पाकिस्तान का मंत्री कहता है कोई भी हो मोदी नहीं राहुल गांधी अगर कांग्रेस जीती है तो बहुत अच्छा है यानी आतंकवाद की फैक्ट्री है पाकिस्तान आतंकवाद की फैक्ट्री है पाकिस्तान और वो पाकिस्तान आज कह रहा है कि कांग्रेस तो में तो इन कांग्रेसियों को पाकिस्तान से बताइए इसलिए मित्रों अगर धर्म को सुरक्षित रखना है तो फिर से एक बार हमारे भारत में मोदी जी जीतना ही है कहीं तो आने वाले समय में अपने आप को हिंदू कहने के लिए पचास बार सूझना पड़ेगा सौ बार सूचना पड़ेगा आप सबको आज एक सर्वे आया है ग्लोबल का यानी सर्वे रिपोर्ट क्या है 1950 से 2015 तक की रिपोर्ट आप उठाकर देख लो हिंदू आठ परसेंट कम हो चुका है आठ परसेंट वही मुसलमान फोर्टी थ्री परसेंट इनकी बढ़ोतरी हुई है मेरे मित्रों फोर्टी थ्री परसेंट बढ़ गई है तो हमारे भारत में श्रीपुर क्या चल रहा है कि इनकी बढ़ाओ और भारत को एक इस्लामिक देश बनाओ ये उनका प्लान चल रहा है मेरे मित्रों तो। अगर ये लोग इनके प्लान में पास हो गए तो सोचो हमें क्या भागना पड़ेगा हिंदुस्तान के अलावा क्या कोई देश है हम यहाँ पर भाग सके अरे इनके पास तो पचास से अधिक इस्लामिक देश है क्या हमारे पास कहीं पर भी एक हिंदू देश है क्या कहीं है क्या हमारे मित्रों इसलिए आपके लिए आपके बच्चों के फ्यूचर के लिए हमें मोदी जरूरी है अगर इस बार हमारे मोदी जी जीतते हैं तो जनसंख्या कानून लेकर आएंगे हम तो हमारे दो बेटा तुम्हारे भी तो ही तुम्हारे भी दो ही ये कानून लेकर आएंगे आज एक पर दिन हो या सब दिन हो हमारे दो साल है दूध पिलाने वाली है कांग्रेस उनको दूध पिलाकर बड़ा करने वाली है, ये कहते है हम को जीतने नहीं देंगे हमारी एक बहन आई थी महाराष्ट्र से उस बहन ने बहुत अच्छी बात कही है कि बेटा तुम तो पंद्रह मिनट की बात करता हमें पंद्रह सेकंड दे देंगे तो ये बड़ा फुल्डाओ कसोद्दीन ओबीसी कहता है कि मैं मेरे छोटे को कंट्रोल में रखा हूँ अगर मैं छोड़ दिया इसको तो वो बन जाएगा अरे बेटा ये वो अरे उसको तो मेंटल हॉस्पिटल में भेजने की आवश्यकता है अरे वो तो मेंटली डिस्टर्ब है कब क्या बोलता है पता नहीं एक बार तो ये अकबर दोनों इसी कहता है हमें भी जहर डाल सकते हैं हमें भी गोली मार सकते हैं यानी आने वाले समय